तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज के ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। इस वक्त मैं दारागंज घाट पे हूँ और यहाँ पर मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि जो लोगों के मकान है घाट के बगल में, सभी के मकानों में पानी जा चुका है। अभी जो स्थिति ऐसा आया है कि लोगों के दुकान जो साइड में लगे थे, घर में पानी जा चुका है। और इस वक्त मैं घाट के सामने हूँ। अब जैसा कि मेरे पीछे आप देख सकते होंगे कि ये जो दुकान हुआ करता था, इधर जैसे देख सकते होंगे, ये दुकान पूरी तरह से जो जलमग्न हो चुका है, अंदर जा चुका है। दुकान में जितने भी सामान थे सभी को हटा लिया गया है। इस ब्लॉग के माध्यम से मैं आपको यही दिखाना चाह रहा हूँ, ये जो है दारागंज घाट का मैं दृश्य आपको दिखा रहा हूँ। पीछे माँ गंगा का आपको ये जो मूर्ति नया लगा था वो देख सकते होंगे, पूरी तरह से पानी में घिरा हुआ है। उसके आगे इधर भी देख सकते होंगे कि पूरी तरह से जलमग्न एरिया हुआ है। तो आज के ब्लॉग में आपको मैं यही दिखाऊंगा और इन लोग से भी बात करूंगा, क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है उसको भी दिखाऊंगा। इस बार मैं बता दूं कि 5वीं बार हनुमान जी जो है माँ गंगा जो हनुमान जी को स्नान कराई हैं। इतिहास में ऐसा बोला जा रहा है कि पहली बार या दूसरी बार हुआ। उसके पहले एक बार हुआ था, 7 बार हुआ था कि पानी इस तरह से आया था। इस बार 5 बार आ चुका है और हर बार इन लोग को तकलीफ का सामना करना पड़ता है। और पूरी स्थिति जो है देख सकते होंगे, पूरा एरिया जलमग्न हुआ है। चलिए और भी आगे आपको दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते होंगे कि इस वक्त जो है यहाँ सड़कों से, ये आगे सड़क है और यहाँ सड़कों से जो है नाव जो है अब चलता हुआ नज़र आ रही है। उसी बीच मुझे एक और दृश्य देखने को मिला, जहाँ पर आप देख सकते होंगे कि यहाँ पर भैंसें देख सकते होंगे कि यहाँ पर भैंसें जो हैं अब यहाँ पर आए हुए सब यहाँ पर स्नान कर रहे हैं। मतलब एक अलग तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ। पूरी तरह से एरिया जलमग्न हुआ है और यहाँ पर अब जो है आपको इस बीच इसी में इंसान भी स्नान कर रहे हैं, जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि यहाँ पर लोग नहा के अब आ रहे हैं। और शाम का समय इस वक्त है और यहाँ पर अब कुत्ते भैंस सभी लोग जो है यहाँ पर देख सकते होंगे, लोग अपने जिनके भी घर की भैंस होकर अपना लेकर आ रहे हैं यहाँ पर स्नान कर, मतलब उसको धुल रहे हैं। तो इस तरह से भी मैं आपको तस्वीर दिखा रहा हूँ और ये देख सकते होंगे कि सभी यहाँ पर आ रहा है। और इधर नाव देख सकते होंगे कि सड़कों पे अब नाव चलना शुरू हो गया। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, एक भी एनडीआरएफ की टीम, पुलिस प्रशासन की टीम जो है यहाँ पर नहीं देखने को मिल रहा है। और यहाँ के लोगों का यह थोड़ा सा नाराज़गी है कि पुलिस प्रशासन का यहाँ पर होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता अगर कोई दिक्कत आता है तो फिर कौन बचाने के लिए आएगा। तो इस तरह से यहाँ पर लोगों का कहना है कि यहाँ पर आना चाहिए, पुलिस प्रशासन की टीम को यहाँ पर रहना चाहिए। बाकी वीडियो को ज़रा शेयर करिए ताकि देख सके। और भी भैंसें जो है यहाँ पर आ गई हैं और ये देख सकते होंगे पूरा कितने भैंस, ढेर सारी भैंसें जो हैं यहाँ पर आती हुई नज़र आ रही हैं और सभी अब इसमें नहाएंगे। इसी जो है इंसान भी नहा रहा है इसी में, ये देख सकते हैं। मैं क्या तस्वीर दिखाऊं, इस तस्वीर को आप देख सकते हैं कितने भैंसे सभी धीरे धीरे आ रहे हैं और अब इसी में ये लोग स्नान करेंगे। इसी में इंसान भी स्नान कर रहा है, इसी में भैंसे भी स्नान कर रही हैं। और पूरा आदमी तो एक भी नहीं दिख रहे हैं स्नान करते टाइम इसमें बस भैंसे दिख रही हैं। अब जितने भी भैंसे हैं सब इसी में आके अपना अब ये सब इसी में घूम रही हैं, कूद रही हैं, देख सकते होंगे। और आप ये स्थिति अंदाज़ा लगा सकते होंगे कि 5वीं बार माँ गंगा का प्रकोप जो है दारागंज के समीप आया हुआ है और दारागंज घाट जो है पूरी तरह से डूब चुका है। और ये देख सकते होंगे कि ये आपका घर इधर ही है। हाँ भाई, वो जहाँ चौकी बना है। हाँ, एक अंदर। अच्छा, तो पूरा डूब गया घर। हाँ, हाँ, पानी भर गया है। बिल्कुल भर गया भाई। हाँ, देख सकते होंगे इसी पानी डुबाव है। जी। डुबाव है। कैसे कार्य कर रहे हैं आप लोग? हम लोग सौदा बेटे खाना ना कहाँ बनेगा, एक समय बना खाना बन कहाँ। हाँ, 5वीं बार माँ गंगा जो है हनुमान जी को स्नान कराई है। लगभग दूसरी या तीसरी बार आप लोगों का घर डूबा है। हाँ, 5-6 बार। इस बार कितनी बार आप लोगों का घर डूबा है? करीब 5 बार। 5 बार डूब गया है। हाँ, हाँ, एक 5 बार। अच्छा। तो फिर पूरे तरह से पानी अंदर जा चुका है। हाँ, वो भर गया पूरा। देख लो पूरा बोर आवाज है। हाँ, कितना पानी आपकी अरे घुट के भरा है। यहाँ तक पानी आ गया? हाँ, डुबाव डुबाव जहाँ चौकी बना है हाँ, वहाँ डुबाव है। तो फिर आप निकल के बाहर कहाँ जा रहे हैं? जहाँ पे सौदा हम लोग का लगा डालना, सौदा बेचा जाता है। अच्छा। अड्डा जहाँ दुकान लगाओ संजय फिर हिल के जाओ डेली। इसी तरह आना जाना है, पानी के बीच में आना, पानी के बीच हाँ, में जाना। हरदम हाँ, हरदम पानी में। दिक्कत हो रहा है। बहुत हरदम पानी है में। देख सकते होंगे अभी ये पानी के बीच में ही खड़े हैं। इसी से रास्ते से ये जो है आना जाना सभी लोग का लगा है। अगर मैं स्थिति आपको दिखाना चाहूँ, यह घर का स्थिति आपको दिखाना चाहूँ तो ये देख सकते होंगे पूरी तरह से जो घर है वह डूबता हुआ नजर आ रहा है। देख सकते होंगे पूरी तरह से हर एक मकान जो है डूबा हुआ है। और सामने आपको दशाश्वमेध घाट दिख जाएगा, जो 2 गेट दिख रहा है बड़ा बड़ा, वह दशाश्वमेध घाट है। और ये दशाश्वमेध घाट का मैं नज़ारा दिखा रहा हूँ, पूरी तरह से डूब चुका है। ये उसके सामने का ये दृश्य, चारों तरफ जहाँ ये रास्ता था ये, लेकिन आज रास्ते का पता नहीं चल रहा है। ये घर लोगों का एक एक तल्ला जो घर अब डूबने का घर भी
जी, क्या बोले? ऊपर 10 सीढ़ी के ऊपर चढ़ जाएगा। हाँ, हाँ कितना? हाँ, बहुत है पानी। हाँ, 10 सीढ़ी के ऊपर चढ़ जाएगी। कितना पानी आता है? हाँ हर बार का है? हाँ तो आप लोगों को हर बार से दिक्कत का सामना करना हाँ पड़ता हाँ। हाँ, पहले घंटा में हिल के जाने पर। है? हाँ, सरकार की तरफ से कोई मदद-वदद खाना-पीना का खाना पीना कौन नहीं, पहले मिले तब नहीं। पहले मिलता था? हाँ, पहले मिले अब नहीं मिले। अच्छा, अब तो सरकारी बोर्डो नहीं लगा, बोर्ड लगा दिया, आदमी हो जाए। हाँ, पहले तो मैं देखा था इसकी पहली बार बाढ़ आया था, तो सरकारी कर्मचारी यहाँ पर एनडीआरएफ की टीम वगैरह थी। कौन नहीं भाई, अब हाँ, कौन नहीं है। सब चले गए? हाँ, कौन नहीं। अब हुँ, खाली गरीब आदमी के मरा नहीं बस। हाँ, न रोटी खाना, न दाना, न पानी, कुछ नहीं। हाँ, नहीं, पहले सब व्यवस्था होता हाँ। रहा।